कितनी सच बात कही थी शेक्सपियर ने। आई ऑलवेज फील हैप्पी, यू नो व्हाई? बिकॉज आई डोंट एक्सपेक्ट एनीथिंग फ्रॉम एनीवन। एक्सपेक्टेशंस हमेशा दुख देती हैं। जिंदगी छोटी है, इसलिए अपनी जिंदगी से प्यार करो, खुश रहो, मुस्कुराते रहो और अपने लिए जियो। और हाँ, बोलने से पहले सुनो, लिखने से पहले सोचो, खर्च करने से पहले कमाओ, दुआ मांगने से पहले माफ करो, दुख देने से पहले महसूस करो, नफरत करने से पहले प्यार करो, हार मानने से पहले कोशिश करो और